بسم الله الرحمن الرحيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم سامعین دینی ماں اور بہنوں جیسے کہ آج یہ کلمہ سینٹر کی طرف سے اعلان کیا گیا تھا اور غالباً ایک ہفتے سے یا کچھ کم و بیش پہلے سے اعلان کیا جا رہا ہے کہ آج کا یہ درس جو ہوگا وہ حج کے متعلق ہوگا. حج کے بھی متعلق کیا یعنی طریقے حج کہ نبی علیہ السلام نے حج کیسے کیا اور کتاب سنت کی روشنی میں حج کی ادائیگی کیسے کی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں ارشاد فرمایا خذوا عنی مناسککم خذوا عنی مناسککم لعلی لا القاکم بعد عامی هذا. نبی علیہ السلام نے حج فرد ہو جانے کے بعد ایک ہی حج کیا ہے. ویسے تو جب تک آپ ہجرت نہیں کیے تھے ہر سال حج کرتے رہے لیکن حج فرض نہیں ہوا تھا. حج فرض ہوا ہے آپ کے مدینہ طیبہ آ جانے کے بعد. جب آپ مدینہ طیبہ آ گئے ہیں ہجرت کر کے مدینہ میں آباد ہو گئے تو اللہ رب العالمین ہجرت کے 6 سال کے بعد یا 9 سال پورے ہو رہے تھے تب اللہ تعالیٰ نے آپ پر حج کو فرض قرار دیا. اسی لیے کہنا جو بتانا چاہتا تھا وہ یہ کہ نبی علیہ السلام نے حج فرض ہو جانے کے بعد ایک ہی حج کیا لیکن چونکہ اسی حج کے بعد آپ دنیا سے چلے گئے اور آپ نے جب حج کا اعلان کیا تو دنیا عرب میں جہاں جہاں بھی لوگ مسلمان ہو چکے تھے ہر علاقے کے لوگ نبی علیہ السلام کے ساتھ حج میں شامل ہونے کے لیے آ گئے. تو چونکہ آپ نے سب کو وصیتیں کر کے الوداع کیا تھا اسی مناسبت سے اس حج کو حجۃ الوداع کہا جاتا ہے. حجۃ الوداع یہی وہ حج ہے جو نبی علیہ السلام نے حج فرد ہو جانے کے بعد کیا تھا. اس حج کے اندر نبی علیہ السلام نے اس حج کے موقع پر جہاں بہت ساری نصیحتیں کی تھیں ان میں ایک نصیحت یہ بھی تھی کہ اے لوگو لو استقبلت من امری مستربرتو لما سقت الحدیہ.
اب مجھے مکہ پہنچ جانے کے بعد حج تمتو کی فضیلت معلوم ہوئی، اگر یہی مجھے پہلے معلوم اللہ تعالیٰ ہم پر وہی نازل کر دیا ہوتا تو میں بھی حج تمتو ہی کے ارادے سے مکے میں داخل ہوتا۔ آپ نے حج تمتو کو پسند کیا اور حج تمتو کرنے کی رغبت دلائی لوگوں کو۔ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے دوسری بڑی اہم چیز جو آج کے موضوع کی مناسبت سے ہے وہ یہ، آپ نے فرمایا تھا اے لوگو خذو عنی مناسککم، خذو عنی مناسککم، اے مسلمانوں حج کا طریقہ مجھ سے سیکھ لو، میں جو کچھ حج میں کر رہا ہوں اور جو کچھ حج کے متعلق بیان کر رہا ہوں اس کو اچھی طرح سے دیکھ لو اور اچھی طرح سے یاد کر لو، سیکھ لو۔ خذو عنی مناسککم، لوگوں مجھ سے حج کا طریقہ سیکھ لو، لعلی لا القاکم بعد عامی ہذا، ممکن ہے کہ اب اس کے بعد ہماری تمہاری ملاقات نہ ہو، آئندہ سال حج پر اب کوئی بات نہیں ٹالنا، حج کے متعلق جو سیکھنا ہے یا جو کچھ پوچھنا ہے اس کو ہم سے اسی حج میں پوچھ لو۔ خذو عنی مناسککم، لوگوں ہم سے حج کا طریقہ سیکھ لو۔ تو اس لیے ہم تمام مسلمانوں کو حج میں جانے کے پہلے پہلے حج کا طریقہ سیکھ لینا بہت ہی ضروری ہوتا ہے، وہ کیا چیزیں ہیں جس سے حج باطل ہوتا ہے، کیا چیزیں جس سے حج ادا ہوتا ہے، ان تمام چیزوں کا علم ہونا بہت ہی ضروری ہے اور کیا طریقہ ہے۔ تو اس سلسلے میں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ابھی میں نے بتایا کہ اس نبی علیہ السلام نے سب تین حج تین طریقے کا ہوتا ہے، حج افراد، حج قران اور حج تمتو، یہ تین طرح کا حج ہے۔ ایک ہے حج افراد، حج افراد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان حج والے مہینوں میں میقات پر پہنچ کر کے صرف حج کا ارادہ کرے گا اور صرف حج کے ارادے سے احرام باندھ لے گا، وہ مکہ جائے گا، خانہ کعبہ کا طواف اور چاہے تو صفا مروہ کی سعی وغیرہ کر کے وہ انتظار کرے گا، یوم الترویہ یعنی آٹھ ذیلحج کو جب حج میں سارے حجاج جانے لگیں گے تو اسی پرانے ہی احرام میں وہ حج کے لیے چلا جائے گا، کیوں حج کا احرام باندھا تھا اور ابھی حج پورا نہیں ہوا، تو اسی حج ہی کے احرام میں میقات سے صرف حج کا احرام باندھے گا اور جب تک حج نہیں کر لے گا اسی احرام میں رہے گا، اس نے عمرہ نہیں کیا۔ دوسرا حج ہے، اس کو حج افراد کہتے ہیں، افراد کا مطلب ایک اکیلا، یعنی اس نے صرف حج کیا ہے عمرہ نہیں کیا ہے۔ اور دوسرا حج ہے جس کو کہا جاتا ہے حج قران، حج قران کہتے ہیں وہ حج کہ قران کے معنی آتے ہیں ملا دینا، دو چیزوں کو اکٹھا کر دینا، دو چیزوں کو ملا دینے کا نام قران ہے۔ تو اگر میقات سے اگر کوئی انسان ایک ہی ساتھ حج اور عمرے دونوں کی نیت کر لے اور دونوں کا احرام باندھے، یعنی صرف حج کا نہیں بلکہ نیت یہ کر لے کہ میں حج اور عمرہ دونوں کے ارکان ایک ساتھ ادا کروں گا، تو ایسا انسان چونکہ حج اور عمرے دونوں کا احرام ایک ساتھ باندھ لیا ہے، نیت کر لیا ہے، ملا لیا، اس کو کہا جاتا ہے قارن اور اس حج کو کہا جاتا ہے حج قران۔ اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ یہ انسان جب میقات سے احرام باندھ کر کے جائے گا تو خانہ کعبہ کا طواف اور عمرہ کر کے احرام ہی میں رہے گا، احرام نہیں کھولے گا، عمرہ بھی کر لیا لیکن احرام سے باہر نہیں جائے گا، کیوں عمرے ہی کے ساتھ نے حج کا احرام باندھا ہے، اب جب تک حج نہیں کرے گا تب تک اسی احرام کی حالت میں یہ رہے گا۔ اس کے لیے چاہیے کہ اپنے ساتھ قربانی لے کر کے گیا ہو اگر استطاعت ہے تب۔ اب یہ انسان ہر عمرہ کر کے احرام نہیں کھولے گا بلکہ احرام میں رہے گا، اور جب آٹھ
ذلحج کو حج کے لیے حاجی عرفات اور مزدلفہ منا کی طرف جانے لگیں گے تو اسی پرانے ہی احرام میں یہ نکل جائے گا، یہ ہے حج قران۔ تیسرا حج جو سب سے افضل ہے جس کو کہا جاتا ہے حج تمتع۔ تمتع کہتے ہیں فائدہ اٹھانا، کسی چیز سے آپ فائدہ اٹھائیں اس کو کہا جاتا ہے تمتع۔ حج تمتع اس حج کو کہتے ہیں کہ حج والے مہینوں میں آدمی میقات سے میقات پر جب پہنچے گا تو صرف عمرے کا احرام باندھے گا، نہ حج کی نیت کرے گا نہ حج کا احرام باندھے گا، صرف عمرے کی نیت کرے گا اور عمرے کا احرام باندھ کر کے تلبیہ پڑھتا ہوا مکہ جائے گا، اور مکے میں اپنے عمرے کو مکمل کر لینے کے بعد احرام سے فارغ ہو جائے گا۔ احرام کی وجہ سے جتنی چیزیں اس پر حرام تھیں وہ ساری چیزیں اس پر حلال ہو گئیں۔ اب 8 ذی الحج کو جب حج کا وقت آئے گا تو حج کا احرام دوبارہ وہ انسان پھر احرام نئے سرے سے باندھ کر کے جیسے میقات پر باندھا تھا، لیکن اب میقات پر نہیں جانا ہے، مکے میں جہاں رہے گا وہیں سے احرام باندھ کر کے وہ منا عرفات کی طرف نکل جائے گا۔ تو چونکہ اس نے حج اور عمرے کے درمیان فائدہ اٹھایا سلے ہوئے کپڑے سے، خوشبو سے اور ساری چیزوں سے، اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے حج تمتع۔ حج تمتع ہی سب سے افضل ہے۔ اور آج حجاج باہر سے آنے والے آفاقی لوگ، آفاقی اور محلی دو قسم کے حاجی ہوتے ہیں۔ آفاقی ان کو کہا جاتا ہے جو حدود میقات سے باہر کے لوگ ہوتے ہیں۔ حدود میقات سے باہر کے لوگ جو آتے ہیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ آفاقی۔ اور حدود میقات کے اندر وہ چاہے مکے کے ہوں یا جدہ کے ہوں یا اور کس منا کے ہوں، یہ حدود میقات ہے۔ میقات کے اندر والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے وہ مقیم اور محلی، ان لوگوں کے یہ لوگ۔ لیکن آفاقی لوگ جو ہوتے ہیں، آفاقی لوگ ان میں سے اکثر حج تمتع کرتے ہیں۔ اس لیے بڑے اختصار کے ساتھ ہم حج تمتع کا طریقہ بتاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو ساتھی حج میں جا رہے ہیں کوشش کریں کہ حج اسی طریقے پر ادا کریں، اور اگر ہم سے کچھ کہنے میں ابہام ہو جائے رہ جائے یا کوئی بات چھوٹ جائے تو بعد میں یا ٹیلی فون کے ذریعے یا تحریری شکل میں پھر دوبارہ اس کی مزید وضاحت کرنے۔ تو حج تمتع ابھی میں نے بتایا کہ سب سے پہلے حج تمتع میں عمرہ کیا جاتا ہے میقات پر پہنچ کر کے۔ میقات پر یہاں ایک چیز یاد رکھیں، احرام میقات پر بھی آدمی باندھ سکتا ہے اور میقات سے پہلے بھی احرام باندھنا جائز ہے۔ چونکہ جو لوگ پلین کے ذریعے آتے ہیں وہ اوپر ہی اوپر جدہ پہنچ جاتے ہیں، اس لیے ان کے لیے ہو سکتا ہے میقات پر احرام باندھنا ذرا دشوار ہو۔ تو اس لیے ان کے لیے ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ میقات کے بعد بغیر احرام کے میقات پار کرنا حرام ہے اور آپ کو دم دینا پڑے گا۔ لیکن اگر کوئی انسان میقات سے پہلے احرام باندھ لیتا ہے تو اس میں کوئی مذاقہ کوئی حرج نہیں ہے۔ تو ممکن ہے کہ آپ اپنے وطن سے نکلیں تو جس ایئرپورٹ سے ڈائریکٹ فلائٹ آپ کی جا رہی ہیں اگر ایئرپورٹ ہی پر آپ احرام باندھ لیں گے اور نیت کر لیں گے تو کوئی مذاقہ کوئی حرج نہیں ہے۔ اور دوسری شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ احرام کے کپڑے باندھ لیں پہن لیں، لیکن میقات کا جب اعلان کیا جائے اس وقت آپ نیت کر لیں اور تلبیہ پڑھنا شروع کر دیں۔ تیسری شکل یہ ہے کہ اگر آپ
हिम्मत रखते हैं तो प्लेन पर भी अगर आप एहराम का कपड़ा पहन करके आप नियत करना चाहें तो आपको बता दिया जाता है, ऐलान कर दिया जाता है, लेकिन वहाँ ज़रा मुश्किलात होती हैं। तो जिस हर आदमी अपनी अपनी इस्तेतात भर इस्तेतात को देखते हुए, चाहे एयरपोर्ट पर बांधे, प्लेन पर बांधे या मीकात से पहले बांध ले, उसकी अपनी मर्जी। लेकिन बस एक चीज़ याद रहे कि जो लोग डायरेक्ट मक्का जा रहे हैं उन्हीं को एहराम बांधना है, जो लोग मदीना जा रहे हैं डायरेक्ट उनके लिए एहराम यहाँ से नहीं बांधना है। उनकी उनका मीकात और उनके एहराम बांधने का वक्त होगा जब मदीने से जिद्दा या मक्के की तरफ जाने लगेंगे तो ज़ुल्हुलैफ़ा उनकी मीकात पड़ेगी, उनको वहाँ से बांधना पड़ेगा। नबी अलैहिस्सलाम का जो तरीका था एहराम बांधने का वो ये कि हत्तल इमकान आप सफाई सुथराई नाखून बाल साफ कर लेते, अगर मौका मिले तो गुस्ल कर लिया जाए, अगर फ़र्ज नमाज का वक्त है तो कोशिश ये की जाए कि नमाज फ़र्ज पढ़ करके एहराम की नियत करें और तलबिया पढ़ें जैसे नबी अलैहिस्सलाम ने किया था। अगर आप चाहते हैं तो चूंकि वज़ू करना है आपको, नहाना है धुलना है मौका है, या आप वज़ू करके फारिग हों तो एहराम का कपड़ा पहन करके अभी वगैरह कपड़ा पहने हुए आप दो रकात नमाज तहतुल वज़ू पढ़ लें और उसके बाद आप अपना एहराम नियत कर लें तो ज़्यादा अफजल और ज़्यादा बेहतर है। आप एहराम का मतलब ये होता है कि आप सिले हुए कपड़े उतार दें और दो चादरें, कोशिश होनी चाहिए कि अल्लाह ताला को पसंद है सफ़ेद, अगर सफ़ेद कलर के अलावा कुछ रंगीन भी या क्या कहते हैं चेक वाली भी आपकी चादर और आपकी लुंगी है तो उसमें कोई मुदा का कोई हरज नहीं है। लोग ये समझते हैं सफ़ेद ही चादर एहराम की होनी चाहिए, नहीं, अफजल ही है क्योंकि अल्लाह को सबसे बेहतरीन कलर जो पसंद है वो क्या सफ़ेद। लेकिन सफ़ेद के अलावा आप जो कपड़े पहने हुए हैं या किसी और कलर का या अगर वो चेक वाला भी कपड़ा आप पहन लेंगे तो कोई मुदा का कोई हर्ज नहीं है, बस सिला नहीं होना चाहिए। सिला ना होना इसका मतलब क्या है, लोग बहुत ज़्यादा इसमें कन्फ्यूज रहते हैं। देखें ये हमने रुमाल ओढ़ रखा है ये भी सिला हुआ है, ये सिले हुए का मतलब ये है कि उसके अंदर इंसानी आधा के साइज से कपड़ा कटिंग करके ना सिला गया हो, ये सिला होना मुश्किल है, ये एहराम इससे इंसान बचे। बाकी रही ये बात, कभी कभी आदमी चादर लेता है वो छोटी है तो दो को जोड़ लेता है ताकि ज़रा बड़ी हो जाए, अगर इस तरह से सिला हुआ है कपड़ा या ये कि धागा निकलने का डर हो तो इस तरह से यहाँ पट्टी लगा दी जाती है सिल दी जाए तो इसमें शरान कोई मुदा का कोई हरज नहीं है। जय क्यों ये बात इसलिए मैंने बता दिया, कभी लोग कहते हैं चप्पल मैंने खरीदी है वो इसमें भी सिलाई की गई है, कभी हद हो गई कि वो बेल्ट जो लेते हैं कहते हैं इसमें भी सिलाई की गई, तो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं। इन सिलाइयों का कोई एतबार नहीं, सिले हुए का मतलब ये कि इंसानी आधा के मुताबिक कटिंग करके बाकायदा ना सिला गया हो, जैसे आपका शर्ट है कंदूरा है कमीज है कुर्ता है पायजामा है ये सारी चीज़ें इस तरह का सिला हुआ ना हो। बाकी अगर किसी और तरह के सिला हुआ है तो उसमें कोई मुदा का कोई हरज नहीं है। दो कपड़े, एक तो आप ओढ़ लें और दूसरे को तहबंद बना करके पहन लें। यहाँ एक चीज़ याद रखना चाहिए, आम तौर पर लोगों ने एहराम बांधने का तरीका समझा है कि ये ज़रूरी है कि वो बाएं कंधे को ढांक लेते हैं और दाएं कंधे को खुला रखते थे और नीचे से वो अपने घर से निकलेंगे एयरपोर्ट से 200 किलोमीटर पहले अगर घर से पहन के उसी वक्त खोल लेते हैं और समझते हैं यही असल में क्या है एहराम का तरीका, ये गलत है। आप दोनों चादरें अपने कंधे पर रखें, ये मोढ़ा जो खोलना है ये जब आप मक्का पहुंच करके तवाफ़े कुदूम करने लगेंगे तब खोलना है,
कुछ लोग बहुत बड़ी गलती ये करते हैं कि नमाज भी पढ़ते हैं तो उस वक्त भी इसको खुला रखते हैं। उन्होंने समझा कि एहराम का यही तरीका नहीं, एहराम का ये तरीका नहीं है, इसका खोलना सिर्फ तवाफ़े कुदूम के अंदर है। बहरहाल इस तरह से एहराम बांध करके अब आप एक मरतबा बुलंद आवाज से कहें, अल्लाहुम्मा लका उमरतन, ए अल्लाह हम आपके रजा और आपके खुशनुदी के लिए उमरा करने के लिए एहराम बांध रहे हैं। अब इसके बाद आप पर एहराम की सारी पाबंदियाँ हो आ गई हैं, ना खुशबू इस्तेमाल करें और ना तो और शिकार करें, ना तो अपने बालों को तोड़ें, ना अपने नाखून को नोचें, सारी चीज़ें बंद हो जानी चाहिए। लेकिन इतना ज़रूर याद रखें, अभी मैं ईशा की नमाज़ पढ़ा करके निकला तो मक्के से एक टेलीफोन आया, हम पर दम वाजिब, तीन दम वाजिब हो, वो भी एक नहीं बल्कि तीन दम वाजिब हो गया। क्यों वाजिब हो गया है हमें मालूम नहीं था। हम हजरत असद को बोसा देने के लिए गए तो पीछे से एक मौली साहब ने कहा, तुमने तीन मरतबा बोसा लिया और वहां खुशबू लगी थी, खुशबू तुम्हारे होठ में लग गई, तीन दम देना पड़ेगा। अल्लाहु अकबर, ये मसले नहीं घसले बहुत वहाँ बयान कर दिए जाते हैं, इससे अपने आप को बचाओ मेरे भाई। नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत ये है कि एहराम बांधने के पहले नहा करके धुल करके तैयार हों, आप एहराम के कपड़ा पहन भी लें, नियत करने के पहले पहले नबी अलैहिस्सलाम अपने बदन पर और बसा औकात अपने एहराम के कपड़ों पर भी आप खुशबू लगा लिया करते थे और ये खुशबू एहराम के बाद भी बाकी रहती थी। यहां तक कि उम्मुल मोमिनीन आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि हम लोग औरतों की खुशबू इस्तेमाल कर लेती थी, यहां तक कि गर्मी में जब हम लोग मक्के की तरफ रवाना रहती, पसीना होता तो खुशबू पसीने के साथ खुशबू बह करके हमारे रुखसार हमारे चेहरे पर आ जाती थी। एहराम बांध लेने के बाद खुशबू इस्तेमाल करना गलत है, लेकिन एहराम से पहले नियत करने के पहले पहले अगर आप सुन्नत है कि आप अपने बदन पर या अपने एहराम पर खुशबू लगा लें, अब ये खुशबू अगर बाकी रह गई तो इसमें कोई मुदा का कोई हर्ज नहीं है, इस चीज का जरा ख्याल होना चाहिए। वरना अल्लाह अकबर, इस्लाम इतना मुश्किल नहीं है कि हमारे भाई चले गए किसी इत्र की दुकान पर एहराम की हालत में और इत्र की दुकान पर गए तो ये बाहर निकले तो इनके कपड़े में खुशबू ही खुशबू आ रही है, अब इनको फतवा दे दिया जाए एहराम भी बातिल हो गया तुम्हारा है, अब जाओ नहाओ धुलो एहराम बदलो। मेरे भाई ऐसी खुशबू चलते फिरते अगर कहीं आपके बदन में लग गई बिला कसदे, या तो कहीं किसी दुकान पर गए खुशबू आ रही है आपसे, तो इससे ना दम वाजिब होता है ना ये कोई नाजायज हराम है, इस चीज का जरा खास ख्याल रखा जाए। अब एहराम बांध लेने के बाद सबसे बड़ा अमल जो है तलबिया है, सबसे बड़ा अमल तलबिया है। आप अपने बुलंद आवाज से इतने बुलंद आवाज करें जिससे आप थक न जाएं, आपकी आवाज बैठ न जाए। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ये तलबिया मशहूर है, ये पढ़ें। लब्बैक दल मआरिज, लब्बैक दल फवादिल, ये भी आप पढ़ना चाहें, ये तलबिया पढ़ते हुए अपना वक्त गुजारें। अब यहाँ एहराम में आ जाने के बाद झगड़े लड़ाई हर किस्म के गुनाह हर किस्म के मुनकरात और बुराइयों से अपने आप को बचाना है ताकि हमारा हज हज मबरूर हो। औरतें जो हैं उनका जो एहराम है उनके एहराम का कोई कपड़ा मखसूस नहीं, वही एहराम का कपड़ा वही कपड़े जो आम दिनों में पहनती हैं वही वो पहने। औरतों का एहराम जो है सिर्फ अल्लाह रसूल ने फरमाया वो नाक वाला जो निकाब आता है वो ना पहने, वलल कुफ्फाज़ैन और दस्ताने ना पहने, बाकी औरतों के लिबास पर कोई पाबंदी नहीं है। उम्मुल मोमिनीन आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं एहराम बांध करके हम लोग नबी अलैहिस्सलाम के साथ मक्के की तरफ रवाना है चलती रहती थी, अगर कोई मर्द नहीं सामने रहता था तो हम लोग अपने चेहरे को खुला रखती थी
सामने से अगर कोई अजनबी मर्द आने लगता तो अस्तलना अलैना सियामना, हम अपने चेहरे पर अपने कपड़े को लटका करके सतर कर लेती थी, चेहरे को गैर मर्दों से बचा लिया करती थी। तो इससे ये भी पता चल गया कि अगर गैर मर्दों के सामने औरत अपना अपने दुपट्टे को या अपनी चादर को नीचे लटका लिया और नाक पर और उसके चेहरे पर वो टच कर रहा है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसलिए ना तो वो फ्रेम लगाने की जरूरत है और अब फ्रेम की भी जरूरत नहीं, वो एक जो टोपी आती क्या कहते हैं उसको जो धूप से बचने के लिए लोग लगाते हैं, कौन से कैप, कैप। तो अब औरतें वाद औरतें उसको इस्तेमाल करके ऊपर से लटका लेती, ये बड़ी अजीब से बात है। एक तो मर्दों की मुशाबहत, दूसरे ऊपर से लटकाए 5-6 इंच बढ़ गया तो सामने से तो कुछ नहीं, वो साइडों से पूरा खुला रह गया है। तो उसके तकल्लुफात करने की जरूरत नहीं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का तरीका हमारे और आपके सामने है। जिस तरह से मर्दों को तलबिया पढ़ना है ऐसे ही औरतों को भी तलबिया पढ़ना चाहिए, लेकिन कोशिश ये करें कि उनकी आवाज़ मर्दों तक न जाए, आहिस्ता से पढ़ती रहें लेकिन पढ़ने में मशगूल रहें। चूँकि नबी रहम इरशाद फरमाते हैं सबसे बेहतरीन हज वो है अल अज्जो व सज, जिसमें खूब तलबिया पढ़ा गया हो सबसे अफजल हज वो है अल अज्जो व सज, जिसमें दो चीज़ें हैं, एक तो जिसमें कुर्बानी की गई हो, नंबर दो अज जिसमें खूब कसरत से तलबिया पढ़ा गया हो। ये तलबिया बहुत बड़ी इबादत है। तलबिया पढ़ते हुए इंसान पूरा सफ़र तय करे, यहाँ तक कि जब मक्का मुकर्रमा पहुँच करके खाने काबा में दाखिल हो और जब तवाफ करने के लिए हजर अस्वद के करीब पहुंचेगा तब उसको तलबिया बंद होना चाहिए। अब तलबिया का वक्त ख़त्म हो गया, अब तवाफ शुरू करेगा। तवाफ शुरू करने के पहले पहले जो मर्द हजरात हैं इसको कहा जाता है तवाफ़ कुदूम। इस तवाफ़ कुदूम में दो चीज़ों का ख्याल ज़रूरी है, नंबर एक रमल और नंबर दो इज़्तिबा। तवाफ़ कुदूम में दो चीज़ें की दो चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, एक तो है रमल। रमल कहते हैं कि मर्द हजरात जो हैं वो तवाफ़ करते वक्त मुट्ठी बांध करके पहलवानों की तरह आहिस्ता आहिस्ता इब्तिदा के शुरू के यानी पहले के 3 चक्कर में वो दौड़ें, बाकी 4 चक्कर जो होंगे वो नॉर्मल चाल चलेंगे। औरतों के लिए रमल नहीं है, ये एक चीज़ है। और अगर भीड़ भाड़ की बिना पर आप दौड़ नहीं पा रहे हैं तो इतना कोई बड़ा फरीदा नहीं कि जिससे आपका हज में कोई खामी पैदा हो, इंशाल्लाह हज में कोई फ़र्क नहीं आएगा। दूसरी चीज़ क्या है, इज्तिबा। इज्तिबा किसको कहते हैं, तवाफ़ कुदूम शुरू करने के पहले पहले अब एहराम जो चादर आपने ओढ़ रखी है उसको दाएं बाएं कंधे पर रख करके दाएं कंधे के नीचे से निकाल करके ये किनारा भी बाएं कंधे पर आप डाल लें, जो आम तौर पर करते हैं। और ये इज्तिबा जो है 7 चक्कर में होगा। रमल जो है दौड़ना वो सिर्फ इब्तदाई 3 चक्कर में, और ये जो है मोढ़ा खुला रखना ये तकरीबन 7 चक्कर में होगा। तवाफ़ कुदूम है या हर तवाफ की इब्तिदा जो होती है वो हजरे अस्वद से होती है। हजरे अस्वद कोशिश करनी चाहिए बोसा लेना, अगर बोसा नहीं दे सकते तो हाथ से छू करके हाथ को चूम लेना। अगर इसकी भी ज़रूरत नहीं है, ये भी मौका नहीं मिल रहा है तो जहां आपको दूर या नज़दीक मौका मिलता है हजरे अस्वद की तरफ खड़े हो जाएं और अल्लाह अकबर। बहुत सारे लोग इस तरह से इसकी ज़रूरत नहीं, बस इशारा करें अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, ये बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह करके आप अपने हज खाने काबा को बाएं तरफ रखते हुए आप दाएं से बराबर चलना शुरू कर दें। ये इस तरह से 7 चक्कर होना चाहिए। यहाँ एक चीज़ याद रखना चाहिए कि तवाफ़ के दरमियान कोई दुआ नबी रहम से मखसूस
तौर पर मनकूल नहीं है। अल्लाह ताला ने आपको आसानी दी है, जो दुआ दुआए मसनून आपको याद हो आप पढ़ें, जो आपको पसंद हो वो दुआ पढ़ें, जिक्र करते रहें, बातचीत न करें, मोबाइल भी बंद होना चाहिए। सबसे बड़ी मुसीबत जो है वो आज क्या है, मोबाइल है, समझ गए ना। ऐसा नहीं कि हाँ अभी मैं सातवें चक्कर में हूँ तो पाँच मिनट के बाद करो, जो लोग करते रहते ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और ऐसा टोली टेलीफोन बजता रहता है कि बहरहाल ये आज ज़माने मोबाइल ले जाने का मतलब एक पूरा आप अपने वतन से पूरा ऑफिस लेकर के आए हैं, आपके ऑफिस और इंटरनेट और पूरा कंप्यूटर आपके मोबाइल में, पूरा ऑफिस और आपका पूरा बिजनेस है आपके साथ में। अगर उसको भी इस्तेमाल करें हज के मौके पर, इसका मतलब कि आप हज करने के लिए तो गए लेकिन दुनिया छोड़ कर के नहीं गए, सारी दुनिया अपने साथ लेके गए, इसलिए इससे इज्तनाब और परहेज होना चाहिए। जो दुआ चाहें आप पढ़ें, अगर दुआएं नहीं याद हैं कुरान पाक की जो सूरतें आपको याद हों, जो आयात हों पढ़ें, दुआ आप अपनी जबान में अपनी ज़रूरत के तहत मांगते रहें, कोई मुश्किल नहीं, अरबी ही में दुआ करना कोई ज़रूरी नहीं है। बहरहाल इस तरह से सातों चक्कर करें, अतः हजर अस्वद से शुरू करेंगे और चारों तरफ से घूमते हुए आएंगे हजर अस्वद पर, तो एक चक्कर होगा। इस तरह से सात मरतबा करना है, लेकिन एक चीज याद रखना चाहिए, तवाफ करते हुए हजर अस्वद से शुरू किए, रुकन इराकी पहुंचे, फिर रुकन शामी पहुंचे, फिर आखिर में जब रुकन यमानी आप आए, तो दो चीजें याद रखनी चाहिए। अगर रुकन यमानी को आप छू सकते हो तो बेहतर है आप ऐसे छूते हुए गुजर जाएं, लेकिन चूमने की ज़रूरत नहीं है, और अगर भीड़ भाड़ है तो छूने की भी ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे गुजर जाएं। दूसरी चीज़ें याद रखें कि रुकन यमानी और हजर अस्वद के दरमियान नबी अलैहिस्सलाम से मखसूस दुआ मनकूर है, वो ये है कि आप रुकन यमानी और हजर अस्वद के दरमियान दुआ पढ़ते थे, रब्बना आतिना फिर दुनिया हसना व फिर आखिरती हसना वकीना अदाबन्नार, ये दुआ आप पढ़ते रहे। सातवीं मरतबा सातवां चक्कर आप पूरा किए, अब साहब बेहतर ये है कि आप मकाम इब्राहिम पर जाएं और वहाँ पहुँच करके दो रकात नमाज पढ़ें, पहली रकात में सूरतुल फातिहा और कुल या अय्युहल काफिरून और दूसरी रकात में सूरत इखलास कुल हुवल्लाहु अहद सूरतुल फातिहा और कुल हुवल्लाहु अहद। इसके बाद अगर आपको मौका मिल जाए तो आप जा करके दोबारा हजर अस्वद का इस्तेमाल करें, या नहीं मौका मिल पाता तो मुल्तदम यानी खाने काबा का दरवाज़ा और हजर अस्वद के दरमियान चिमट करके अगर आप दुआ कुछ कर सकते हो तो करें, अगर भीड़ भाड़ की वजह से नहीं पहुंच सकते तो कोई मुदा का कोई हरज नहीं है। अब आपका इस तरह से दो चीज़ें, दो रुकन अदा हो गई, उम्रे की इहराम हो गया और खाने काबा का तवाफ। अब इसके बाद कोशिशें करें जमजम पीने की, नबी अलैहिस्सलाम ने जमजम की बड़ी तारीफ फजीलत बयान की है, जमजम पिए और जमजम पीने के वक्त दो चीज़ों का ख्याल रखें। नंबर एक, जमजम पीने के वक्त आप कोई अच्छी नीयत कर लें, अच्छी नीयत सेहत की, तंदुरुस्ती की, माल और औलाद में बरकत की, समझ गए ना, कारोबार में बरकत की। क्यों? नबी अलैहिस्सलाम ने साथ फरमाया माँ ओ जमजम लिमा शुरी बला, माँ जमजम का पानी अल्लाह ताला ने इसमें एक खूबी रखी है कि जिस नियत और इरादे से आदमी जमजम का पानी पीता है अल्लाह ताला वही उसको दे देते हैं। एक तो खूब अच्छी नियत हो, जहन्नम से आज़ादी की, जन्नत की दुखूल की, कबूलियत हज और उम्रे की, माल और औलाद में बरकत की, औलाद के नेक और साले बनने की, ये तमाम अच्छी, तो अल्लाह कितनी भी नियतें कर ले, एक नियत कोई ज़रूरी, हज़ारों नियतें आप कर लें लेकिन नियतें आपकी अच्छी होनी चाहिए। माँ ओसम दम ले माँ शुरी भला, एक तो ये, इसीलिए हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास, हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वगैरह के बारे में आता है, खासत अब्दुल्ला इब्न अब्बास ये जब जमजम का पानी पीते तो कहते अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़ियन व अमलन मुतकब्बलन व शिफ़ाअ मिन कुल्ली दा,
اے اللہ ہم پانی پیتے ہیں اس ارادے اور نیت سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے علم نافع عطا کر دے، اور کیا دعا مانگتے ہیں؟ عمل متقبلا، اللہ جو بھی نیک عمل کرے آپ اس کو قبول کر لیا کرے، وشفاء من کل داء، اور ہر بیماری سے اللہ تعالیٰ شفا دے دے، کتنی پیاری نیت ہے، اور بعد میں رزقا واسعا بھی آیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ خوب مال میں کشادگی دے دے، کاروبار میں خوب برکت دے دے، وہ اللہ اکبر، لیکن یہ بھی کرنا چاہیے اللہ اتنا نہ دے کہ دین سے دور، یہ بھی ہونا چاہیے، اللہ اکبر، یہ دعا ہونی چاہیے۔ دوسری چیز، زمزم پینے کے وقت کیا خیال رکھیں کہ زمزم پئیں تو ایک دو گھونٹ نہ پئیں، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں منافق کو زمزم ہضم نہیں ہوتا، اس لیے دو گھونٹ پی کے چھوڑ دیتا ہے، اور مومنوں ہیں اتنا پیتے حتی یتظلا، یہاں تک کہ حلق تک آ جاتا ہے، خوب پیتا ہے مومن، کیوں؟ مومن سے آب زمزم ہضم ہوتا ہے، منافق کو ہضم نہیں ہوتا، اس لیے زمزم پینے کے وقت یہ دوسری چیز کا خیال ہونا چاہیے کہ نبی علیہ السلام فرماتے حتی یتظلا، مومن اتنا پیتا ہے یہاں تک کہ بالکل اس کا پیٹ بھر کر کے بالکل حلق تک زمزم ہی بھر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس زمزم کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اب اس کے بعد انسان عمرے کا تیسرا رکن ادا کرنے کے لیے صفا مروہ پر جائے، صفا پر جائے، صفا پر پہنچ جانے کے بعد انسان کو چاہیے کہ دعا پڑھے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، اگر پڑھ سکتا ہے تو یہ پڑھیں، اگر نہیں پڑھ سکتا تو کوئی بات نہیں، صفا پہاڑی پر چڑھیں، اور چڑھنے کے لیے کوشش یہ کرے کہ خانہ کعبہ اس کو نظر آنے لے، ابھی بھی نظر آتا ہے، لیکن اگر نظر نہ آئے تو ایسا بھی نہیں کہ صفا چھوڑ کر کے باہر چلے جائیں دیکھنے کے لیے، اس کی بھی ضرورت نہیں، وہیں کھڑے کھڑے اگر آپ دیکھیں تو کہیں سے نظر آنے لگتا ہے تھوڑا سا، نظر آنے تو کھڑے ہو کر کے، یہی وہ مقام ہے حج و عمرے میں، یہ پہلا مقام ہے جہاں نبی علیہ السلام کھڑے ہو کر کے ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگے، کہاں؟ صفا، صفا پہاڑی پر چڑھیں اور قبلہ روح ہو کر کے آپ دعا مانگیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اس کو تین مرتبہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ ونصر عبدہ وانجد وعدہ، اس دعا کو آپ پڑھیں، کوششیں کریں یہ دعائیں تین مرتبہ پڑھیں، اور تینوں مرتبہ پڑھ، ایک ایک مرتبہ، تینوں مرتبہ پڑھ کر کے تینوں مرتبہ آپ دعا مانگیں، کوشش کریں جو کچھ مانگنا ہے مانگیں، کیوں؟ میں نے کہا چھ مقامات ہیں جہاں نبی علیہ السلام نے حجۃ الوداع میں ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگی ہے، ان میں پہلا مقام یہی صفا ہے۔ اب تین مرتبہ کوشش کریں دعا کر لینے کے بعد نیچے اترے مروہ کی طرف جانے کے لیے، پھر جہاں گرین لائٹ آ جائیں وہاں سے دوڑنا شروع کریں، چاہے مرد ہو یا عورت سب کو دوڑنا چاہیے، چونکہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کی یہ سنت ہے، اگلی گرین لائٹ، اگلی گرین لائٹ آئے تو وہاں سے ٹھہر کر کے پھر نارمل چال چلتے رہیں یہاں تک کہ مروہ پر پہنچ جائیں، مروہ پر جائیں تو وہاں بھی کوشش کریں قبلہ روح ہو کر کے، ویسے ہی تین مرتبہ دعا مانگیں، وہی دعا پڑھیں جو آپ نے صفا پر دعا مانگی تھی، اس طرح سے تین مرتبہ دعا مانگ لینے کے بعد آپ وہاں سے اتریں، اور اب پھر آپ صفا کی طرف آئیں، یہاں اس طرح سے سات مرتبہ کرنا ہے، سات مرتبہ خانہ کعبہ کا طواف بھی کرنا ہے، اور سات چکر صفا مروہ کی سعی بھی کرنی، لیکن دونوں میں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ حجر اسود سے آپ شروع کریں گے، پورا چکر لگا کر کے حجر اسود پر آئیں گے تو ایک طواف شروع ہو، سمجھا جاتا ہے ایک چکر مکمل ہوگا، لیکن صفا مروہ میں اللہ نے آسانی کی ہے، صفا سے مروہ تک جائیں گے تو ایک، اور مروہ سے پلٹ کر کے صفا پر آئیں گے تو دو، اس طرح سے ساڑھے تین چکر ہونا چاہیے، اور ایک علامت بتا دیتے ہیں تجربے کی، وہ یاد رکھیے گا، حجر صفا مروہ کی سعی آپ شروع کریں گے صفا سے، اور آخری چکر ہوگا کہاں؟ مروہ پر، اب اگر صفا پر آپ ختم کر رہے ہیں تو سمجھ جاؤ یا تو ایک کم ہو رہا ہے یا ایک زیادہ ہو رہی، خطا ہو رہی ہے، کبھی بھی
वो सही नहीं होगा, या तो आपने एक कम किया या एक आपने ज्यादा, या तो 6 पर रुके हैं या आप 8 पर रुके हुए हैं, समझ गए ना। ये याद रखिएगा, शुरू करें होगा सफा से और खत्म होना चाहिए मरवा पर। अल्हम्दुलिल्लाह ये भी पूरा हो गया, तो उम्रे का सिर्फ एक मसला रह गया, वो बाल को कटाना। सर के बाल को अगर टाइम है तो आप उस्तरे से कटाएं या मशीन से कटाएं, लेकिन एक चीज़ याद रखें कि कटाएं छोटा कराना है तो पूरे सर का कटाना है, छोटा कराना है मशीन चलवाएं या कैटी तो पूरे सर पर, और टकला कराना है तो भी पूरे सर का। क्यों? वहाँ बहुत सारे लोगों ने ये बना रखा है कि हज में पूरे सर का और उम्रे में पकड़ करके 3-4 बाल काट दिया, बस इससे बचिएगा। ये मुहल्लिकीन रुउसकुम व मुकस्सिरीन, यहीं से गलती होती है, इससे आप इज्तिनाब करें। हज और उम्रे दोनों में पूरे सर का बाल कटाना है, निकालना है, चाहे उस्तरे से पूरा बाल निकालें या कैंची या मशीन से कटा करके पूरे सर का बाल छोटा छोटा करवाएं, 1-2 बाल कहीं से काट लेना ये काफ़ी नहीं होगा। औरतें जो हैं उनके अपने बालों को इकट्ठा करने के बाद उंगलियों के पोर के बराबर अपने बाल को काट लिया, इस तरह से उम्रा मुकम्मल हो गया, हज तमत्तो का एक हिस्सा खत्म। अब आप हलाल हो गए, सारी चीज़ें जो इहराम की वजह से हराम थी वो सारी चीज़ें आपके लिए अब हलाल कर दी गई अल्लाह ताला, अब आप फ़ायदा उठाएं हर चीज़ से। फिर यौम तरविया को 8 ज़िलहिज को या 8 भीड़ भाड़ की वजह से सात ही के तारीख को हुज्जा मुअल्लिमीन अपने आसानियों के खातिर भीड़ भाड़ या क्या कहते हैं इस्तेहाम की वजह से हादियों को मिना की तरफ ले जाते हैं। अब चूंकि आप हज तमत्तो कर रहे हैं इसलिए हज करने का तरीका अब आपको इस तरह से इख्तियार करना है। सबसे पहले जैसे मीकात पर आपने उम्रे का एहराम बांधा था, बेअैन ही ऐसे आपको मक्के से एहराम बांधना है। एहराम बांधने में कोई फ़र्क नहीं, और वही कपड़ा जो आपने उम्रे में इस्तेमाल किया है अगर वो साफ़ सुथरा है तो बगैर धुले भी अगर दोबारा उसी को हज में हज का एहराम बांधने में इस्तेमाल करना चाहें तो शरान कोई मुदा का कोई हरज नहीं है, आपके लिए जायज है। नया कपड़ा दोबारा होना या उसका धुलना कोई ज़रूरी नहीं है। यहाँ 2 चीज़ों का ख्याल रखें जो ये नहायत अहम है। नंबर 1, कुछ लोग चूंकि गलत मसला बता देते हैं तो ये समझते हैं कि एहराम कहाँ बांधने के लिए कहाँ जाना है, एहराम मीकात, ये भी गलत है, समझ गए ना। अल्लाह ने फरमाया मक्के में जो मुकीम हो गया है जहाँ ठहरा हुआ है वहीं से वो बांध ले। मिसाल के तौर पर एक शख्स मक्के के बजाय उसके रिश्तेदार जिद्दा में चला गए हैं, अब वो जिद्दा ही से एहराम बांध लेगा। हो सकता है आपके कोई रिश्तेदार हो जो मीना में रहते, मीना तक आबादी बढ़ गई है तो मीना ही से एहराम बांधेगा, ना उसे मीकात पर जाने की जरूरत है ना उसको हरम आने की जरूरत है, एक चीज तो ये। नंबर 2, वहां लोग कहते हैं चले जाओ भाई मस्जिद आयशा, अरे कहते उमरा करके आ जाओ, क्या कहते हैं तवाफ करके आ जाओ। मेरे भाई आप मक्के से जब हज के इरादे से मीना अरफात जा रहे हैं तो अब आपके लिए तवाफ विदा नहीं है, आप अपने घर ही से जहां ठहरे हैं वहीं से निकल जाएं, या मुअल्लिम जहां आपको बुलाता है बस के लिए बैठे वहीं चले जाएं। और एक तीसरी चीज और याद रखिएगा, बाज लोग हैं बड़े हज खराब करा देते हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अपनी आसानी के लिए क्या कहते हैं देखो चले जाओ तवाफ इफादा पहले करके आ जाओ, चूंकि 10 तारीख को बहुत भीड़ रहती है तवाफ इफादा नहीं कर सकते। अच्छा, इस पर
बाद बदमाश क्या कह देते हैं, वो आपका हज कराने वाला था, कोई नहीं हज कराने वाला था क्या, अरे हुकूमत ने मना कर दिया है, दसवीं तारीख को बहुत भीड़ रहेगी इसलिए तवाफ इबादा करने से मना कर दिया है। हुकूमत हज नहीं खराब कराना चाहती, वो आपका एजेंट जो है वो असल में खराब करा, क्यों, नंबरी जाहिल वो है, समझ गए ना, उसको अपने बिजनेस करना है। मेरे भाई ना वो मुफ्ती होता है ना आलिम होता है, नंबरी जाहिल होता है वो, समझ गए ना, उनकी बातों में आने के बजाय अल्लाह के वास्ते अपना हज बताएं। हज तवाफ़े इफादा 10 तारीख को करना है, आपको 7 तारीख से करा करके, वो क्यों, वो बहुत सारे लोगों को मक्के लागने से बच जाएगा, अपनी जान छुड़ाना चाहता है, आपका हज हो जा बर्बाद उसको कोई फिक्र नहीं है। इसलिए बहुत सारे एजेंट क्या होते हैं, वो तवाफ़े इफादा 8 तारीख को करवा देते हैं, तवाफ इफादा नहीं होगा। और हज का बहुत बड़ा रुकन और फरीदा क्या है, तवाफ इफादा, अगर तवाफ इफादा गलत हो गया तो समझे हज ही बर्बाद हो जाता है। इसलिए ना तो तवाफ विदा के नियत से करना है तवाफ, और ना तो तवाफ इफादा, क्यों, तवाफ इफादा या तवाफ ज़ियारा फर्द है और ये अरफात के वापसी यानी 10 तारीख को किया जाता है। इसलिए इहराम बांध करके आप चले जाएं, मीना पहुंच जाएं, मीना में एक दिन रखें या 2 दिन रखें, लेकिन ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये होनी चाहिए कि नबी की सुन्नत है 8 ज़िलहिज को, 8 ज़िलहिज को नबी अलैहिस्सलाम जुहर के पहले मीना पहुंच गए, वहां मीना जुहर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब और इशा की नमाज, और दूसरे दिन फजर की नमाज पढ़ करके जब सूरज तुलू हो गया तो आप अरफात के में, आज 9 ज़िलहिज है यौम अरफा, आप गए 9 ज़िलहिज को। लेकिन अगर आपका एजेंट या आपका मुअल्लिम मजबूर कर देता है रात ही को मैं अरफात लेके चला जा रहा है, तो आप बिला वजह अगर फैमिली वाले हैं तो मुसीबत मोल ना लें, अगर आप चले जाएंगे तो कोई हज में खराबी नहीं होगी। क्यों, ये सुन्नत ये है कि 9 की रात 8 का दिन और 9 की रात कहाँ गुजारी जाए, मीना में, फर्द नहीं है। लेकिन अगर मुअल्लिम या आपका एजेंट मजबूर ही कर रहा है तो झगड़े लड़ाई के बजाय बेहतर है कि आप उसके साथ चले जाएं, तो आपका फरीदा खुदा अदा हो जाएगा। कोशिश ये होनी चाहिए कि यौम 9 तारीख को, 9 तारीख को जुहर के पहले पहले वहाँ पहुँच जाएं, कहाँ, अरफात। नबी अलैहिस्सलाम उस ज़माने में बड़ी आसानियाँ थी और आज भी करने वाले कर लेते हैं, नबी अलैहिस्सलाम अरफात के पहले वादी उरना में ठहर गए थे, वादी उरना में आप मस्जिद अरफात की मस्जिद से पहले पहले जो वादी पड़ती वादी उरना है, नबी अलैहिस्सलाम वहीं आराम किए। जब जवाल हो गया, जवाल के बाद से वकूफ़ अरफा शुरू होता है, जवाल के पहले वकूफ़ अरफा नहीं है, वकूफ़ अरफा जवाल के बाद शुरू होता है। जवाल के बाद अजान दी जाती है जोहर, अब नमाज जवाल के बाद आप हजरात जिसे सुना होगा खुतबा होता है, खुतबा देते हैं, खुतबे के बाद अजान, अजान के बाद इकामत, और फिर 2 रकात जोहर और 2 रकात नमाज असर पढ़ करके फुर्सत ले ली जाती। यहाँ एक चीज़ है ओ सोच गौर करने की, आखिर अरफात के दिन अल्लाह ताला ने हमारे लिए 2 आसानियां पैदा कर दी, एक तो नमाज कसर और नंबर 2 मिला करके, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, सिर्फ इस बिना पर कि सबसे मुकद्दस दिन जो है वो क्या है, अरफा, अल्लाह समाए दुनिया पर नादिल होता है, इसलिए दोनों नमाजें जवाल के बाद कसर करके जमा करके पढ़ लो, ताकि जवाल के बाद से गुरूब आफ्ताब तक हाजी सिर्फ इबादत इलाही में मशगूल रह जाए, इबादत इलाही, तिलावत कुरान, जिक्र अज़कार, तौबा इस्तिग़फ़ार, ये नमाज पढ़ करके फारिग हो, तो होना ये चाहिए कि गुरूब
آفتاب تک. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نماز عصر کو بھی ظہر کے وقت پڑھا دیا تاکہ وضو کرنا اور دنیا اور اب عبادت میں پھر خلل آئے ڈسٹرب آئے ہو اس کی کوئی ضرورت ہی نہ باقی رہ جائے. اسی لیے حاجیوں کو چاہیے کہ اس دن کا خاص اہتمام کریں. یہاں اب پھر ایک بات یاد رکھیے گا, بلکہ دو چیزیں. نمبر ایک, اگر مسجد تک آپ لوگ جا سکتے ہیں تو با جماعت مسجد میں جا کے نماز پڑھیں, لیکن وہاں جانا ناممکن ہے تو خیمے کے اندر انتظام جو ہوتا ہے وہیں نماز پڑھیں, لیکن دو ہی رکعت پڑھیں اور دونوں کو ملا کر کے پڑھیں. اذان دے کر کے پہلے ظہر کی نماز دو رکعت, پھر اقامت کہی جائے گی اور عصر کی نماز. اب اس کے بعد آپ کوشش کریں مغرب تک عبادت میں. ایک چیز تو یہ یاد رکھیں. نمبر دو, جو بہت بڑی غلطی میں نے دیکھی عرفات کے میدان میں, وہ کیا, خیمے میں با جماعت نماز ہوئی, ٹھیک ہے نا. اب نماز ہونے کے وہ تو ہے, وہ سارے لوگ نماز پڑھتے ہی نہیں, کہتے ہی نہیں نہیں ہم چار رکعت بلکہ 12 رکعت ظہر کی پڑھیں گے اور 8 رکعت عصر کے وقت عصر پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ وہاں بھی جانے کے بعد سنت پر عمل کرنے نصیب نہیں ہوتا, بدبختی ہی بدبخت. خسرت دنیا والآخرہ ہے میرے بھائیو, اللہ اکبر, کتنی بدبختی ہے کہ وہاں بھی سنت پر عمل کرنے سے محرومی. بہرحال یہ تو ان کی اپنی غلطی ہے, لیکن اجتماعی غلطی جو ہوتی ہے وہ ذرا یاد رکھیے گا اور توجہ سے اس کو یاد رکھیں. وہ کیا ہے, خیمے میں نماز ہوئی, نماز ختم ہونے کے بعد کسی نے دعا کرائی اور لوگوں نے پیچھے کیا کہا, آمین آمین, 15 منٹ بس, اس سے زیادہ تو میرے خیال سے نہیں ہوتی. اب اس کے بعد گلے ملو, حج کی مبارک بادی, اور پھر اب تو پہلے تو کیمرہ لوگ لے کے جاتے تھے, اب تو کیمرہ بھی تو موبائل, اب مووی تیار ہو رہی ہے, اور وہیں سے اپنے اپنے وطن ہم نے حج کر لیا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بدبختی. میرے بھائی, اللہ نے عصر کی نماز ظہر کے وقت کہا پڑھ لو تاکہ غروب آفتاب تک تم عبادت میں مشغول رہو. یہاں 15 منٹ دعا کر لینے کے بعد ہم سمجھتے ہیں ہم نے حق ادا کر دیا, اب مبارک بادی شروع ہو گئی, گھومنا ٹہلنا, حاجیوں سے ملنا, دوست احباب کو ڈھونڈ ڈھانڈ کر کے فلم تیار کرنا, یہی دھندا کہاں ہوا کرتا ہے, عرفات کے میدان میں. میرے بھائی, پتہ نہیں زندگی میں ایک مرتبہ موقع ملا ہے, اگلا موقع ملے یا نہ ملے, آپ پر اللہ اپنی نظر رحمت نادل کرنے کے لیے کہ میرے بندے عبادت کریں سمائے دنیا پر آتا ہے, اور آپ کو فلمیں تیار کرتا ہوا دیکھا, کون سی نظر رحمت اللہ آپ پر نادل کرے گا, سوچنے کی چیز ہے. اسی لیے 15 منٹ پر اکتفا نہ کریں, آپ بیٹھیں, دعائیں کریں, ذکر اذکار, توبہ استغفار, تلاوت قرآن, رونا گرگرانا, یا نبی علیہ السلام کا فرمان, سب سے بڑی دعا یوم عرفہ کو ہم نے اور ہم سے پہلے بھی تمام انبیاء نے کی ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر. اس دعا کو بار بار پڑھیں, ایک دعا پڑھ کر کے فارغ ہو جائیں دوسری دعا پڑھیں, لیکن کوشش یہ کریں 15 منٹ تک وقوف کے بجائے غروب آفتاب تک, ورنہ نعوذ باللہ بہت مصیبت. 15 منٹ دعا, پھر اس کے بعد کھانا, کھانے کے بعد آئس کریم کی دکان ڈھونڈنا, اور 2:30-3 بجے سے بس لگ گئی, معلم نے کہا بستر باندھو اور اوپر بیٹھ جاؤ, بس. اس کے علاوہ آج عرفات میں کوئی کچھ کرتا ہوا نظر, اور جو جانے والے دیکھ لیں. اس لیے سارا وقت کھانے پینے گھومنے ٹہلنے انتظار میں نہیں, معلوم پڑتا ہے سگنل پر کھڑے ہیں, سگنل ہوتے ہی گاڑی چلی جائے. میرے بھائیو, سوچو ذرا, کم سے کم عرفات چھوٹنے کا دم ہونا چاہیے. اب یہ پتہ نہیں ہو مقدس دن زندگی میں نصیب ہو یا نصیب نہ ہو, اس کو ہم کھیل کود لہو لعب اور بھاگنے میں گزار دیں, یہی بڑی بدبختی ہے. اسی طرح سے ایک چیز اور یاد رکھیں, جب آپ نے سمجھ لیا زیادہ سے زیادہ عبادت توبہ استغفار ہو, تو ایک چیز اور, بہت سارے لوگ وہاں جو جبل رحمت ہے اس پر چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. چلو
वहां चढ़ करके दुआ मांगेंगे, अल्लाह अकबर, और वहां भी कैमरा टेढ़ा ही रहता है, वहां भी फिल्म तैयार है। मेरे भाई, नबी अलैहिस्सलाम जबल रहमत पर कहीं नहीं चढ़े। हाँ, अगर अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया, नबी अलैहिस्सलाम गए जबल अहमद के साथ खड़े होकर के किबला रूह होकर के देर तक आपने दुआएं मांगी हैं, अगर आप वहां तक गए, मौका मिला ये सोच करके नबी ने यहां से दुआ मांगी थी, आप दुआ मांगे कोई मुश्किल नहीं, लेकिन मांगे वैसे जैसे नबी अलैहिस्सलाम ने मांगी, किबला रूह हो करके, समझ गए ना। वरना आपने क्या शास्त्र में वकफ तो हा होना, ए लोगों मैंने यहां वकूफ किया जबल रहमत के दामन में, वअरफा कुल्लुहा मौकिफ, हर आदमी को यहां आना जरूरी, पूरे अरफात को अल्लाह ताला ने वकूफ की जगह बना दिया है। इसलिए अगर दूर हैं तो आधा घंटा जाने और आधा घंटे आने में, जिब जबल रहमत के पास पहुंचने में अपना वक्त जाया ना करें, इतनी देर में बैठ करके आप सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहेंगे तो पता नहीं कितने लाखों अरबों खरबों नेकियों के मुस्तहिक बन जाएंगे। इसलिए इसका ख्याल रखें, नमाज गुरूब आफ्ताब के बाद अरफात से निकलना है। हज का सबसे बड़ा रुकन क्या था? यही वकूफ अरफा। फिर मुज़दलिफा आएंगे, मुज़दलिफा में पहुंच करके जब आप गुरूब आफ्ताब के बाद निकलेंगे तो गुरूब आफ्ताब जो है असल में, इसके बारे में याद रखिएगा, नमाज मगरिब का वक्त हो जाता है लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज मगरिब नहीं पढ़ी। अल्लाह ने आसानी क्या दी है, नबी अलैहिस्सलाम लोग अल्लाह से सूरज गुरूब हो गया लेकिन आप चलते रहे चलते रहे चलते रहे, यहाँ तक कि जब मुज़दलिफा पलट करके आए तो मुज़दलिफा में अजान दी गई, फिर आपने पहले मगरिब की 3 रकात पढ़ी, उसके बाद आपने इशा की 2 रकात पढ़ी, फिर आपने लेट करके रात में आराम किया है, न पत्थर चुनते रहे और न कोई इबादत। ये मौका कहाँ था? आप बैठ करके लेट करके आराम किए। नबी अलैहिस्सलाम यहाँ एक चीज याद रखें, सुबह नमाज फजर अदा कराई, अदा नमाज फजर के बाद आप मशअरुल हराम जो पहाड़ी है, आप किबला रूह होकर के बहुत देर तक दुआएं करते रहे, यहाँ तक कि सुबह रोशन हो गई, फिर आप मुज़दलिफा से मीना की तरफ रवाना वापस लौटे। इसलिए कोशिश ये करें कि मीना में मुज़दलिफा में जब रात गुजारें तो फजर की नमाज पढ़ करके कुछ देर खड़े होकर के दुआएं करें, जैसे अरफात के मैदान में आपने दुआ किया था। कुरान पाक में यहाँ खसूसी तौर पर जिक्र करने का हुक्म दिया है, फ़ैदा अफद तुम मिन अरफातिन फ़ज़कुरुल्लाह इंदल मशअरिल हराम, ए मुसलमानों जब अरफात से पलट करके आओ तो मुज़दलिफा में मशअरुल हराम में अल्लाह ताला को याद करो। बहरहाल इस फिर ये यौमुन नहर 10वीं तारीख होगी, यही सबसे ज्यादा अहम दिन है होता है हज का, क्योंकि आज 4 आमाल हैं, इनको याद रखें। कितने आमाल हैं? 4। नंबर 1 कुर्बान पत्थर मारना, नंबर 2 बाल कटाना, नंबर 3 कुर्बानी करना, नंबर 4 तवाफे ज़ियारा या तवाफे इफादा, ये 4 आमाल हैं। तरतीब यही होनी चाहिए जो मैंने बताया, लेकिन तरतीब कोई ज़रूरी नहीं है। आज 3 जमरात होंगे, सबसे बड़ा जमरा जो होगा, जिसको अपने हाथ लोगों ने शैतान को मारना, बड़ा शैतान, छोटा शैतान और फारसी में बुजुर्ग शैतान लिख देते हैं, फारसी में लिखा या पता नहीं आज के लिखते, पहले बुजुर्ग शैतान, शैतान भी और बुजुर्ग भी, समझ गए ना, बुजुर्ग शैतान लिखा जाता था, अब तो शायद खत्म हो गया हो। तो उसको 7 पत्थर मारें, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, और ये पत्थर कहीं से भी आप ले सकते हैं, लोग मुज़दलिफा से लेना ज़रूरी समझते नहीं, आप मीना में जहाँ खेमे मुकिम वहाँ से भी लेकर के मार सकते हैं। मारने की तरतीब ये होनी चाहिए कि जब उसको मारने लगे तो 2 चीज़ों का ख्याल रखें, अगर कर सकते हैं तब, क्या मीना आपके दाएँ जानिब हो और मक्का आपके बाएँ जानिब, सामने इस अंदाज से खड़े हों कि सामने वो सुतून हो, और अब तो बाकायदा काफ़ी लंबा बना दिया है, और मीना आपके दाएं जानिब और मक्का आपके बाएं,
आप मारें। अगर औरतें हैं, औरत भीड़ भाड़ नहीं जा सकती, बच्चे हैं, कमज़ोर हैं, तो पहले आप अपनी मार लें, फिर उनकी मार दें। मसात पत्थर मार देने के बाद यहाँ वो मकाम है जहाँ नबी रहता शाम पत्थर को मार देने के बाद कुछ देर तक दुआएं की। बहरहाल ये अमल हो जाने के बाद आपने कुर्बानी का पैसा अगर जमा कर दिया है तो आप कुर्बानी से बरी हैं। अपने सर के बाल कटा लें। अब इतना कर लेने के बाद सारी चीज़ें आपके लिए हलाल हो गई। हज के सारे अरकान अदा हो गए, तकरीबन एक रुकन बाकी रहेगा तवाफ़े ज़ियारा। और कोशिश करें कि तवाफ़े ज़ियारा उसी दिन कर लें, लेकिन दोपहर के बाद, शाम को, रात को। लेकिन दो चीज़ें याद रखें, एक तो ये कि रात को भी शाम को मारने के लिए आए तो मक्के में ना सोएं, बल्कि सोने के लिए कहाँ जाना ज़रूरी है, मीना में जाना वाजिब। अगर नहीं जाएंगे तो फिर फिदिया या बास सूरतों में दम देना पड़ेगा, वाजिब है रात गुजारना वहाँ। रात गुजारने के लिए आप मीना में पहुँच जाएँ। दूसरी चीज़ ये है कि आप तवाफ़े ज़ियारा जब करेंगे तो उसमें ना तो आप इसी सिले हुए कपड़े में अगर आ गए हैं तो आप सिले हुए कपड़े में जाएं। अब आप इहराम की कोई पाबंदी नहीं रह गई है। नबी अलैहिस्सलाम सब नहा करके, धुल करके, खुशबू लगा करके अपने कपड़े नारस सिले हुए कपड़े पहन करके फिर तवाफ ज़ियारा के लिए आए थे। आप तवाफ ज़ियारा करेंगे तो ना तो उसमें दौड़ना है और ना मोढ़ा खोलना है, लेकिन सफ़ा मरवा की सैर वैसी करनी है जैसे पहले किए थे। और सफ़ा मरवा आपने तवाफ ज़ियारा कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह आपका हज मुकम्मल हो गया। अब आपके लिए कोई हज का कोई रुकन बाकी नहीं रह गया। बस ये है कि 11, 12, 13 या 13 नहीं तो कम से कम 12 तक आपको मक्के मीना में रात गुजारना वाजिब है। और दिन में पत्थर मारना, लेकिन पत्थर मारेंगे तो तीनों को मारना है। पहले जो मिलता आप वहाँ से आएंगे, पहले एक छोटा है उसको 7 मारें, दूसरे को 7 मारें, तीसरे, इस तरह 21 पत्थर मारने पड़ेंगे। और अल्लाह अकबर कहते भी ऐसा नहीं कि आप पत्थर मारने लगे तो किसी मौके पर चलो 7 मरतबा मारने के बजाय एक ही मरतबा सब मार देने, वो अगर एक मरतबा मार देंगे तो एक ही शुमार होगी। 7 पत्थर तकबीर कहते हुए अलग अलग मारे जाएँ। ये इसी तरह से पहले 11 को और 12 को। बाकी क्या करना है, अल्लाह रसूल ने फरमाया ये तुम्हारे ईद के दिन है, खाओ पियो, जिक्र इलाही करो, तौबा इस्तिगफार करो और बाजमात नमाज की पाबंदी करो, और कोई मखसूस इबादत नहीं है। इस तरह से आपने कर लिया हज आपका मुकम्मल। अब सिर्फ एक चीज़ ज़रूरी रह गई है, वो ये कि जिस दिन मक्का से वापस अपने वतन जाने लगेंगे, मक्का छोड़ने लगेंगे, तवाफ़े विदा। तवाफ़े विदा ये वाजिब है मर्दों पर, औरतों पर भी वाजिब है। लेकिन अगर किसी औरत की नमाज छूट गई है तो अल्लाह ताला ने उससे तवाफ़े विदा को माफ़ कर दिया है। अल्लाह ताला ने नबी रहम ने इस तरह से हज किया जो मैंने इख्तिसार के साथ बताया। अल्लाह ताला इसको हमें याद रखने की तौफीक नसीब फरमाए। अब अगर कोई बात हमसे रह गई हो तो वो पूछ सकते हैं, और अगर ज़्यादा टाइम हो गया तो टेलीफोन पर, कोई बात नहीं। जी हाँ नौजबिल्ला अच्छा चारों तरफ से जिहालत जिहालत वो सुतून था ही नहीं है। सुतून तो बाद में तुर्की दौर में बनाया गया, समझ गए ना। और हो सकता है कल कोई दूसरी हुकूमत है तो उसको ढा भी दे, वो सुतून बतौर अलामत के कुछ नहीं। अब भाई पूछे कहीं कुछ लग गया, समझ गए ना, चोट लग गई, खराश आ गई, खून निकल गया, तो देखें आप डॉक्टर के यहाँ गए, उसने दवा लगा दी, उसने मरहम पट्टी कर दी, उसने बैंडेज बांध दिया, या कोई क्रीम लगा दी जिसमें खुशबू वाली हो बतौर इलाज के कर रहे हैं, इसमें कोई मुदा का कोई हरज नहीं। लेकिन जितने देखेंगे सब ये कहेंगे दम देना पड़ेगा तुमको, लोग देखेंगे तो ये गलत मसला बताएंगे।
हाँ, लेकिन तुम उनकी बात नहीं मानना। दुबई मर्सिडीज कार F78158 किसकी है? मेरे कहा किसी गाड़ी फंस गई है क्या? चलो क्या हम दफ्तर में अरबाब के तरफ दिए दिवाली की मिठाई? भाई भाई, औरत तो हिंदू अगर है तो उसको अरबाब कहना ही गलत है, हाँ समझ गए ना, अरबाब नहीं। और दिवाली की या हिंदू के किसी भी त्यौहार की मिठाई या उसका गिफ्ट कबूल करना शरान जायज़ नहीं। क्यों? ये सारी चीज़ें जो हैं उनकी देवी देवताओं और गैरुल्लाह से मुंसलिक हैं। जो चीज़ गैरुल्लाह से मुंसलिक हो उसका इस्तेमाल हमारे लिए जायज़, मिठाई नहीं। आपको शाल दे रहा है, कपड़ा दे रहा है, बल्कि यहाँ तक कि उसी मौके ना सोना दे रहा है, तो हमें बहरहाल चूँकि गैरुल्लाह के नाम त्यौहार का इसे नहीं देना चाहिए। रोशन ख्याल लड़की के साथ शादी के क्या हुक्म है? अरे भाई, रोशन ख्याल है, अगर आपको मालूम है कि हाँ बहरहाल उसकी रोशन ख्याली खुद ख़त्म करके दीनी सोच फिक्र पैदा हो जाएगी तो कोई हरज नहीं है। लेकिन ऐसा ना हो हम तो डूबे हैं सनम, तुम्हें ले भी डूबेंगे, पूरे घर को बर्बाद करें, तो इंसान अंदाज़ा लगा ले कि हैं कितना वो काबू पा सकता है, समझ गए ना। क्या हम अल्कोहल वाली दवाई खा सकते हैं? बहरहाल इज्तनाब करना चाहिए, इज्तनाब करना चाहिए, जितना बच सकते हैं उतना बचें। फतकुल्लाह मस्तात।